किसी का बुरा करके खुद का अच्छा होगा, ये कभी मत सोचना। एक बार वक्त साथ देगा, लेकिन कर्म नहीं। इंसान कितना ही आमिर क्यों ना हो जाए, तकलीफ बेच नहीं सकता और सुकून खरीद नहीं सकता। किसी को धोखा देकर ये मत सोचो कि वो कितना बेवकूफ था, बल्कि ये सोचो कि उसे तुम पे कितना विश्वास था। याद रखना, टूटा हुआ भरोसा और गुजरा हुआ वक्त जिंदगी में कभी लौट कर नहीं आते। जिंदगी में प्यार और भरोसा कभी मत तोड़ना, क्योंकि फिर वैसा प्यार मिलेगा नहीं और भरोसा कोई करेगा नहीं। अगर वीडियो पसंद आए